दोस्तों जब भी आप किसी से कॉल पे बात कर रहे हो या कोई भी वीडियोज़ वगैरह चला रहे हो, देख रहे हो, तो आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर वॉइस बहुत ही कम आता है, आवाज़ बहुत कम आता है। तो उसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। जब आप अपने सेटिंग में जाएँगे, जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन नज़र आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। अगर नहीं मिलती है तो यहाँ पे सर्च बार में भी सर्च कर सकते हैं, मेरे को मिल गया है तो मैं इस पे क्लिक कर दूँगा। करने के बाद अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल आने पे या कॉल पे बात करते समय वॉइस नहीं आता है, तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे सबसे पहले रिंग मोड पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर क्या करना है ना, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको इन सभी को ना पूरा-पूरा यहाँ पे कर देना है, जैसे कि मैं यहाँ पे पूरा कर देता हूँ। इस तरीके से मैंने वॉइस बढ़ा दिया, सभी को इस तरीके से आपको वॉइस बढ़ा देना है। वॉइस हमने बढ़ा दिया, बढ़ाने के बाद मीडिया पे भी बढ़ा देंगे, अलार्म पे भी बढ़ा देंगे। इस तरीके से आप कर दीजिएगा, करने के बाद फिर क्या करना है ना, यहाँ पे देखिए, आपको कुछ-कुछ ऑप्शन शो होंगे, जैसे कि यहाँ पे पहले मैं इसको कम कर देता हूँ, वॉइस बजने लग गया है। यहाँ पे देखिए फिर क्या करना है ना, आपको यहाँ पे जाना है, नीचे में एक ऑप्शन आता है डू नॉट डिस्टर्ब, इसको क्लिक करिएगा। आपको देख लेना है कहीं ये ऑप्शन आपका ऑन ना हो, ऑन होगा इस तरीके से, अगर ऑन होगा तो इसको भी बंद कर दीजिएगा। क्योंकि क्या होगा कि जब भी आपका कोई भी कॉल वगैरह आएगा तो बात करेंगे तो वॉइस नहीं आएगा, इसी के वजह से होता है। अब जो है कि दूसरा ऑप्शन आपको करना कि यहाँ पे ध्यान से देखिए, इन सभी चीज़ों को करने के बाद अगर आपका फिर भी वॉइस का प्रॉब्लम ठीक नहीं होता है, तो आपको इस तरीके से स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको ध्यान से देखना है। कुछ-कुछ चीज़ें होती हैं जो कि आपकी ऑन हो जाती है, जो कि यहाँ पे भी आपको मिलता है डिन जो डू नॉट डिस्टर्ब, इसको भी ऑफ करके रखिएगा। अगर ब्लू कलर का हो गया होगा, तो इसको ऐसे कर दीजिएगा, ये हो गया। फिर भी आपका ठीक नहीं होता है तो फिर क्या कीजिएगा, एक बार फ्लाइट मोड ऑन करिएगा। ऑन करने के बाद ऑफ कर दीजिएगा। अब सारी सेटिंग करने के बाद क्या करना है, ये नीचे में अगर आपका वीवो, ओप्पो इस तरह का फ़ोन है तो यहाँ पे एक आई बटन मिलेगा, इस पे क्लिक करिएगा। इस पर जैसे क्लिक करेंगे, करने के बाद आपके सामने रीस्टार्ट का ऑप्शन नज़र आ जाएगा, रीस्टार्ट कर लीजिएगा। और आपके फ़ोन में जिस तरीके से रीस्टार्ट होता है उस तरीके से आप रीस्टार्ट कर लीजिएगा। आपका ये प्रॉब्लम सक्सेसफुली ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी, जानकारी यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।